अस्सलाम वालेकुम की हाल है तुहाडे सारिਆਂ ਦਾ उम्मीद करनी जी सारे ठीक होवोगे और मेरी तबीयत बिल्कुल नहीं ठीक मैं झूठ नहीं बोलांगी। अज सारे चलने अपनी रेसिपी की तरफ दुआ करो सारे रमज़ान का महीना है अल्लाह ताला से तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे। इत्थे जी असीं डाबा कढ़ाई बना रहे हैं। इत्थे असीं सब्ज़ मिर्चां 3 अदद लित्तियां उन्होंने कट करके उन्होंने मैं फ्राई कर ले ऑयल च गर्म करके सुट दित्तियां। दे सकते हो चिकन भी नाल ही असीं पा दिता है। ठीक है डाबा कढ़ाई दी रेसिपी है बड़ी ज़बरदस्त बनी है और टेस्टी बनी है। ठीक है इत्थे असीं थोड़ा सारा चिकन फ्राई करके नाल विच थोड़ा सारा नमक पावांगे जितना साडा टेस्ट है उस हिसाब नाल असीं नमक पा लवांगे तुसीं अपने टेस्ट के हिसाब नाल। इत्थे 6 अदद असीं लिते टमाटर ठीक है उन्होंने असीं छिलका उतार के मोटा मोटा कट कर लिता। असीं तुसीं चाहो तो बरीक भी कट कर सकते हो